दोस्तों नमस्कार। मैं स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल हेल्थ एंड वेल्थ जोन में, जिसमें उसी श्रृंखला में आपको आज अगले प्रोडक्ट के बारे में बताने आए हैं। दोस्त, हमारा प्रोडक्ट एस्क्लेपियस वेलनेस जैसी महान संस्था ने बनाया है, जिसका नाम है कफ डाक। क्योंकि देखा है कि कफ जो लोगों को खांसी की समस्या होती है वो काफ़ी गहरी हो जाती है। उससे लोग अंग्रेजी दवाओं का यूज तो करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उससे खत्म हो जाती है, खत्म नहीं होती है, दब जाती है। हमारा जो आयुर्वेदिक प्रोडक्ट कफ दाग है, इसका यूज करने से जो है बीमारी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाती है। क्योंकि कहाँ काली खांसी हो, पीली खांसी हो, सूखी खांसी हो, जैसी भी खांसी हो, हर एक खांसी पे हमारा कफ डाक अकेला ही भारी है। काफी सारे रिजल्ट लिए हैं। अच्छा, इसका रिजल्ट देने का कारण ये है, इसमें पड़े हुए हैं इंग्रेडिएंट जो हैं, एलोवेरा रस पड़ा हुआ है, पीपली पड़ी हुई है, तुलसी पड़ी हुई है, और जो है दालचीनी पड़ी हुई है, लौंग पड़ी हुई है, और पुदीना पड़ा हुआ है, शहद पड़ा हुआ है। इन सब चीज़ों को मिला करके हमारा प्रोडक्ट तैयार किया गया है। इस प्रोडक्ट का यूज करना है, जो कि 10-10 ml सुबह शाम गुनगुने पानी में यूज करना है। और इस प्रोडक्ट को यूज करके 1 से 3 महीने में आपकी खांसी बिल्कुल जड़ से समाप्त हो जाएगी। इस प्रोडक्ट को अगर लेना चाहते हैं तो आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पे संपर्क कर सकते हैं, जो कि आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है। और अगर चैनल में कुछ भी समझ में आया, जानकारी मिली है, तो आप सब्सक्राइब करना ना भूलें। फैला दो दोस्त इस अपने कफ डाक प्रोडक्ट को, क्योंकि आज जो है आपकी जानकारी देने मात्र से अगर किसी की खांसी की समस्या दूर हो जाए तो काम तो अच्छा होगा। धन्यवाद। तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।